वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज का हम लोग का टॉपिक रहेगा कि डॉक्टर मोरेपन ब्रीथ फ्री वेपोराइज़र का हम लोग रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि हमने ये प्रोडक्ट कैसे परचेज़ किया था। तो बहुत सारे रिसर्च एंड डेवलप करने के बाद मैंने ये प्रोडक्ट 1mg के वेबसाइट से परचेज़ किया था, क्योंकि वहाँ पे मुझे ये सस्ता मिल रहा था और जेन्युइन भी लग रहा था। तो ये प्रोडक्ट मुझे पड़ा था 297 प्लस 30 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस। इट डिपेंड्स अपॉन योर लोकेशन। तो विदाउट वेस्टिंग मच मोर टाइम हम लोग अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। मार्केट में बहुत सारे सस्ते वेपोराइज़र भी मिलते हैं, परंतु उसकी कुछ गारंटी नहीं होती है, इसलिए हम लोग ने डॉक्टर मोरेपन ब्रीथ फ्री वेपोराइज़र को ही सिलेक्ट किया। तो बॉक्स पे यहाँ पे क्लियर कट लिखा है कि आरओ वाटर का यूज़ नहीं करना है, हमें टैप वाटर का ही इस्तेमाल करना है इसके लिए। तो यहाँ पे बेसिकली सब इंफॉर्मेशन उन्होंने प्रोवाइड किया है कि ये वेपोराइज़र का यूज़ हम किन किन चीज़ों के लिए कर सकते हैं, और यहाँ पे कुछ फीचर्स भी उन्होंने मेंशन किए, तो एक बार आप ज़रूर पढ़ लेना। चलिए खोल के देखते ये बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें मिलती है। तो मैं ये बॉक्स ओपन कर रहा हूँ। तो ये रहा अपना वेपोराइज़र। ये जो है ये फेशियल के टाइम हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये जो केबल है इसका लेंथ है 1.5 मीटर और इसका बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। और ये जो कंटेनर है नीचे का, यहाँ पे ये 400 ml का कैपेसिटी है। यहाँ पे लेवल इंडिकेटर मिल जाते हैं, मैक्सिमम, मिनिमम एंड मीडियम। तो ऐसे लेवल इंडिकेटर है। हमें मिनिमम लेवल पे हमेशा वाटर को रखना होता है। तो ये यहाँ पे जो है इसको हमें ओपन करके देखते हैं कि ये मैकेनिज़्म कैसे करता है। तो ये कुछ इस तरह ये दिखता है। इसका बिल्ड क्वालिटी भी एकदम बढ़िया मेंटेन किया हुआ है। तो आई रियली थैंक टू दिस मेड इन इंडिया प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट पे हमें 6 महीने का वारंटी भी मिल जाती है, जैसे कि चाइना प्रोडक्ट पे हमें 1 दिन का भी वारंटी नहीं मिलता है। इसलिए हमने मेड इन इंडिया प्रोडक्ट ही परचेज़ किया है। तो आगे देखिए कि ये प्रोडक्ट दिखने में कैसा है। चलिए दोस्तों, अब इस प्रोडक्ट को हम इस्तेमाल करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने वाटर लेवल मीडियम में रखा है। जैसे मैंने स्विच ऑन कर दिया तो 1 मिनट के अंदर स्टीम आना चालू हो चुका है, आप यहाँ पे देख ही रहे हो। तो ये फेशियल के लिए मैंने ऑन किया है।